ओहो चलते चलते थक गया होगे, तुम्हारे लिए करोड़ की गाड़ी लेके आया हूँ, आओ बैठो। थैंक यू सो मच। अबे भैंस तेरी बात नहीं कर। हाँ बोलो। यार आज तो आप बड़े क्यूट लग रहे हो। ठीक है तो ना करो तो तुम भी लगोगी। थोड़े दिन और रुक जाइए ना, अभी हमारी नई नई शादी हुई है। आप चले जाओगे तो मेरा क्या होगा? बात तो सही है। अरे मुझे जाना पड़ेगा, मुझे घर की जिम्मेदारियां भी तो उठानी पड़ेंगी। हाँ भैया आप जाओ, आप घर की जिम्मेदारियाँ उठाओ, भाभी की टांगे तो मैं भी उठा लूंगा। क्या बक रहे हो मादरचोद? यार तू कर लेना शादी, लोग ऐसे ही बोलते हैं रिलेशनशिप टॉक्सिक होते हैं, शादी के बाद वॉयलेंस हो जाती है, अब हमें ही देख ले। बात बताओ, तड़प क्या होती है? तड़प क्या होती है वो उस इंसान से पूछो जिसका टाइम पर खड़ा नहीं होता है। ये भी प्यार में ना टाइम देना चाहिए। प्यार में टाइम नहीं, टाइम टाइम पर देना चाहिए।